हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास है। आज हम करने जा रहे हैं F&D वर्सेस सोनी के पोर्टेबल स्पीकर में बैटल ग्राउंड। एंड दोस्तों ये दोनों मॉडल्स दोनों ब्रांड्स की तरफ से काफ़ी पावरफुल हैं। सबसे पहले मैं आपको इनका मॉडल नंबर बता देता हूँ। F&D का W40 एंड सोनी का SRS-XB30 दोनों बहुत पॉपुलर हैं एंड इनका जो साउंड है दोस्तों वो भी काफ़ी तगड़ा है। सो आज देखते हैं यार कि कौन सा बेस्ट है, F&D बेस्ट है या सोनी बेस्ट है। सो वीडियो को दोस्तों पूरे एंड तक देखिएगा, तभी आपको एग्जैक्ट में दोनों मॉडल्स की साउंड क्वालिटी के बारे में पता लग पाएगा। एंड दोस्तों अगर आपको दोनों मॉडल्स में से कोई सा भी मॉडल परचेस करना होगा तो डेफिनेटली आप पीसी मीडिया से परचेस कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा। जैसा कि दोस्तों आपको पता है यार, हम साउंड टेस्ट वीडियो या बैटल ग्राउंड वीडियो में डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते हैं। सो प्लीज आप अनबॉक्सिंग वीडियोस को देख लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों मॉडल्स के अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक दे दूंगा। एंड दोस्तों अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से यार हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक भी दे दूंगा। सो वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। राउंड 1। रज के रुलाया, रज के हंसाया, रज के रुलाया, रज के हंसाया। गया था लगा मौत थी करीब, वो दौर था कुछ ऐसा, वो वक्त था अजीब। जब ये लगा था लगने कि खोटा है नसीब, तब मिला यूट्यूब और खुद हो गया था लगा मौत थी करीब। वो दौर था कुछ ऐसा, वो वक्त था अजीब। जब ये लगा था लगने कि खोटा है नसीब, तब मिला यूट्यूब और खुद में ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Round 2. Round 3. Round 4. जो देखा मैंने पा लिया, यूट्यूब के थ्रू नया परिवार।
की है मेहनत, जो देखा मैंने पा लिया। यूट्यूब के थ्रू नया परिवार है बना लिया। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the तो दोस्तों कैसी लगी आपको साउंड क्वालिटी बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर दोस्तों आपका कोई डाउट रहेगा तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूं। वैसे दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं, अगर आपको कॉम्पैक्ट साइज़ का ब्लूटूथ स्पीकर चाहिए या आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप वाला ब्लूटूथ स्पीकर चाहिए या फिर आपको IPX5 यानी कि वाटर रेजिस्टेंट वाला ब्लूटूथ स्पीकर चाहिए, तब तो आप आंख बंद करके सोनी SRS-XB30 को ही परचेज़ करिएगा, क्योंकि हमें ये सारी चीज़ें सोनी SRS-XB30 में मिल जाती है। अगर हम बात करें दोस्तों W40 की, तो दोस्तों उसका हमें बैटरी बैकअप भी कम मिलता है, साथ में हमें वाटरप्रूफ भी नहीं मिलता है। तो दोस्तों आप ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखिएगा अगर आप इन दोनों में से कोई सा भी मॉडल परचेज़ कर रहे होंगे। एंड अगर आपकी ये सारी रिक्वायरमेंट्स होंगी तो मैं आपसे अभी क्लियर कहना चाहूँगा कि आप सोनी SRS-XB30 को परचेज़ करिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं अपने साउंड क्वालिटी की। साउंड क्वालिटी हमें किस पे ज़्यादा बेटर मिल जाती है। जैसा कि दोस्तों क्लियरिटी में मैं आपको क्लियर बताना चाहूँगा कि हमें क्लियरिटी दोनों की बराबर की लगी है। मतलब ऐसा नहीं है कि यार हमें W40 में ज़्यादा बेटर मिल रही है या SRS-XB30 में मिल रही है। क्लियरिटी, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी हमें दोनों की मतलब लगभग बराबर की है। अब बात करें दोस्तों लाउडनेस की, तो यार लाउडनेस में हमें W40 में ज़्यादा लाउडनेस मिल जाती है एंड बेस भी जो है वो W40 का थोड़ा ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पे हमारा जो क्लियर विनर है वो W40 है, क्योंकि इस पर साउंड क्वालिटी जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा बेटर मिल जाती है। सो दोस्तों अगर मैं फुल एंड फाइनल वर्डिक्ट की बात करूँ तो दोस्तों यार मेरे हिसाब से दोनों ही बेस्ट हैं। अब आप पे डिपेंड करता है कि दोस्तों आपके लिए कौन सा बेस्ट है, आपको कौन सा वाला चाहिए या आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप वाला चाहिए, वाटरप्रूफ होना चाहिए। सो वो आप पे डिपेंड करता है कि यार आपको कौन सा मॉडल ज़्यादा बेटर लगता है। सो जो मेरे को लगा यार दोस्तों वो मैंने टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।